हम सप्लाई समेत कैंप में पहुंचे तो शाम ढलने को थी सामान उतारकर आराम की नीयत से टेंट की जाने बढ़ा तो आर्की ने थोराया सेटेलाइट फोन पर जो बाहर की दुनिया से कैंप का वाहिद रबा था आज सुबह मिलने वाली डेविड की माँ के इंतकाल की खबर सुनाई ताजियत के लिए डेविड के टेंट में झांका तो उसे सलीबे मुकदस की शबीह के मुकाबले मुनाजात में मसरूफ पाया जब हजरत ईसा मसलूब हुए तो रूमी सल्तनत की ईसाई दुश्मनी के खौफ से सिर्फ चंद ही ईसाई दुनिया में मौजूद थे फिर 324 सदी चौबीस में जब रूमी बादशाह कॉन्स्टेंटीन ईसाई मजहब इख्तियार कर लिया तो ईसाइथ रूमी जेर असर बल्कि दूर दराज इलाकों जैसे इथियोपिया तक फैल गई डेविड मुझे देख कर टेंट से बाहर निकल आया फिर हम बहुत देर तक माओ के बारे में बातें करते और इस बात पर हैरान होते रहे के जमानों मकान नस्ल मजहब से बेनियाज और तमाम माओ की एक अलग दुनिया होती है जिसके रंग मौसम और आरज़ुओं के धड़कने की सदा बिल्कुल एक जैसी होती है एक सौ पचास सदी ईस्वी में फनू ने लतीफा के हवाले से एक अहम पेशरफ हुई चीन में हान बादशाहों की सरपरस्ती में कांसी की मुजस्मा साजी में हकीकत निगारी अपने उरूज को पहुंची दो सदी ईस्वी में चीनियों ने ऐसी हाथ गाड़ी बना ली जिस पर 150 किलोग्राम वजन उठाया जा सकता था उधर मैक्सिको में 300 सदी ईस्वी में में एक लाख बीस हजार आबादी का एक शहर तामीर हुआ जिसमें जा बजा अहराम नमा इबादतगाहें बनी हुई थी हिंदुस्तान में 320 सदी ईस्वी में गुप्ता खानदान के हुकूमत में अमन खुशहाली इल्मी और साइंसी तरक्की के सुनहरे दौर का आगाज हुआ अफ्रीका में इथियोपिया और एरीटेलिया के इलाके में अक्सम बादशाहों ने रूम और हिंदुस्तान के तजारती रास्तों पर 100 सदी ईस्वी से लेकर 940 सदी ईस्वी तक मुनजम हुक्मरानी की ग्रेनाइट पत्थरों से बनी मीनार नुमा आलिशान यादगारें आज भी इस तवील दौरे शहनशाइत की याद दिलाती हैं जारी है वर्सिटी